गाइस वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। दोस्तों अभी हम लोग आए हैं कैपरी में पीसी लेने के लिए। तो गाइस जो लोग बेसिकली देहरादून से उनको पता है जो कैपरी ट्रेड है, मतलब काफ़ी बड़ा कंप्यूटर सेंटर है। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम लोग करवा रहे हैं पीसी बिल्ड। तो ये दोस्तों शुरू करते हैं इस ब्लॉग को। सो गाइस आप देख सकते हैं सब जगह पे मतलब इसी की पीसी की आपको शॉप देखने को मिलेंगी। पीसी, लैपटॉप, प्रिंटर, सब कुछ हम लोग आए हैं सारी शॉप पे। सो गाइस हमने डिसाइड की है हमारी मतलब कोटेशन। तो हमने जो स्पेसिफिकेशन लिया i3 10 जनरेशन, 8 GB रैम, DDR4 रैम, 1 TB की हार्ड डिस्क, मदरबोर्ड, कैबिनेट और एक TFT और 2 GB का ग्राफिक कार्ड विद UPS एंड कीबोर्ड माउस। तो ये हमें टोटल जो पड़ेगा वो पड़ेगा 32,500 रुपीज़ का। तो जिस तरीके से हमारा टोटल मतलब सामान भैया करेंगे इसको इंस्टॉल। विंडो मतलब रीएफ सिस्टम और असेंबलिंग जो है पूरी हो चुकी है। विंडो भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। सेटअप किया जाएगा विंडो का भी। और अभी हम लोग करते हैं वेट। हाँ कंप्लीट इंस्टॉलेशन हो गया और शट डाउन करते हैं, चलते हैं। सो गाइस पेमेंट वगैरह सब चीज़ डन। अब चलते हैं सीधा और करेंगे कंप्यूटर को ऑन। तो चलिए गाइस तो आप सारा सामान हो गया। चलो मेरे हाथ में क्या है और वो एक